क्या आपको कोई कॉल करता है तो आपको पता ही नहीं लगता है कि कोई कॉल किया था, या फिर बहुत कम साउंड आता है, या फिर वाइब्रेट भी नहीं करता है, कॉल आके भी कट जाता है लेकिन आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि किसी ने कॉल किया था? तो ये प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कैसे ठीक कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको मैं कुछ सेटिंग बताऊंगा, वो आपको करना है। उसके बाद बहुत ही आसानी से ये ठीक हो जाएगा। इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स पे आना है। सेटिंग्स को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पे आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे करना है। यहाँ पे आपको कुछ टॉगल्स दिखेंगे मीडिया का। ये मीडिया का जो है, ये आप जो सॉन्ग वगैरह सुनते हैं इसका है, तो आप इसे बढ़ा घटा सकते हैं। अब ये जो है रिंगटोन, ये मेन है। अब यही रिंगटोन का अगर साउंड कम रहेगा तो आपका जो फ़ोन है उसमें रिंगटोन का साउंड बहुत ही कम सुनाई देगा, या फिर ना के बराबर सुनाई देगा। तो सबसे पहले तो आपको इसे फुल कर लेना है। अब जैसे ही इसे फुल करेंगे, यहाँ पे आपका जो रिंगटोन है वो यहाँ पे फुल हो चुका है। उसके बाद इधर नोटिफिकेशन का साउंड है, ये सब फुल कर लीजिएगा। अलार्म, ये सब बिल्कुल 100% फुल होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा नीचे में। अगर नीचे में नहीं होगा तो ऊपर में आपको दिख जाएगा। इस तरह से ऑप्शन होगा, वाइब्रेट ऑन रिंग। इसे आपको इनेबल कर देना है। इसे इनेबल करेंगे तो जब भी आपका रिंग बजेगा तो उस समय वाइब्रेट भी करेगा, जिससे अगर रिंग का साउंड आपको कम सुनाई देगा तो वाइब्रेशन पता चल जाएगा और पता चल जाएगा कि किसी का कॉल आ रहा है। अब यहाँ पे स्क्रॉल करके थोड़ा सा हम नीचे आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इधर रिंगटोन का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐसा रिंगटोन सेलेक्ट कर लेना है जिसका आवाज़ बहुत ज़्यादा हो, या फिर आप अपने फ़ोन से कोई भी सॉन्ग को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे किया हुआ है। उसके बाद यहाँ से बैक कर दीजिए और अब जो है कोई भी कॉल करेगा तो आपका जो फ़ोन है वो फुल साउंड में रिंग करेगा और आपको पता चलेगा। आपको एक स्टेप और कर लेना है। आपको अपना पावर बटन जो है उसे प्रेस करके रखना है और उसके बाद यहाँ पे आपको इसे इस तरह से स्वाइप करके रीस्टार्ट कर लेना है अपने फ़ोन को, या फिर आप अपने फ़ोन को ऑफ करके वापस से ऑन कर लीजिए। उसके बाद आपका फ़ोन जो है वो नॉर्मल हो जाएगा, आपको आवाज़ जो है वो आना शुरू हो जाएगा।